Dear student, welcome to Angan Public School. Hope you all are doing good. Student, this is a textbook of standard 8 for social science. Okay, and second semester. And today, in last lecture, we have been started chapter number 6. Just a second, sorry. Chapter number 7. That is the following the Mahatma part 1. And we also discussed about Gandhiji and some satyagrahas like Champaran Satyagraha, 1917, Kheda Satyagraha, and also Rowlatt Act and Rowlatt Satyagraha. Okay, we discussed already. Okay, so today we are going to start. We move on to the next topic, that is the Jallianwala Bagh Massacre. 1919 में ये हुआ था. ये जो मस्करा है वो बहुत फेमस हुआ था, जिसमें बहुत सारे लोग मारे गए थे. सो एज अ पार्ट ऑफ द प्रोटेस्ट अगेंस्ट द रोलेट एक्ट, द पीपल ऑफ पंजाब अनाउंस द स्ट्राइक ऑन 30 मार्च एंड 60 अप्रैल 1919. रोलेट एक्ट के अपोज में पंजाब के लोगों ने क्या किया, स्ट्राइक अनाउंस कर दिया 30 to 6 अप्रैल तक, मार्च टू अप्रैल तक. So condition of Amritsar was almost out of control and look at this, martial law was declared in Amritsar. Martial law क्या होता था कि किसी को भी बिना पूछे या किसी कोई भी अगर सोल्जर कोई भी पुलिस हो तो वो किसी को भी मार सकता है. So a meeting was organized 30th April, day of Baisakhi, in the Jallianwala Bagh to pay tribute to martyrs. Also the protests against the arrest of Dr. Satyapal and Dr. Kichlo. तो जब मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई थी 30 अप्रैल, एक्चुअली उस दिन था बैसाखी था, और जलियांवाला बाग में जो मार्टर थे उन लोगों के लिए ट्रिब्यूट देना था, और वहाँ पे सत्यपाल एंड डॉक्टर किचलू को अरेस्ट किया, तो इसकी वजह से प्रोटेस्ट करने वाले थे. सो अप्रोक्सीमेटली 10,000 पीपल हैड गैदर्ड इन दिस मीटिंग. सो अप्रोक्सीमेटली 10,000 पीपल वहाँ पे मीटिंग में गैदर हुए थे, ज्वाइंट हुए थे. So General Dyer blocked the only exit, the Bagh, and ordered a firing at the unarmed people gathered there. So General Dyer ने क्या किया, वो जलियांवाला बाग जो था उसमें एक ही गेट था एग्जिट का, उसको ब्लॉक कर दिया और उसने फायर स्टार्ट कर दी. और लोगों के पास तो कोई वेपन वगैरह नहीं थे, कोई गन वगैरह नहीं था, तो वहाँ पर जितने भी पीपल थे उन लोगों सब पे फायर कर दी. द फायरिंग स्टार्टेड विदाउट एनी प्रायर नोटिस और वार्निंग, कोई नोटिस और वार्निंग बिना ही फायरिंग स्टार्ट कर दी. There were high walls around it, so people could not escape it constant firing. बहुत बड़ी बड़ी walls थी, इसलिए लोग वहाँ से भाग नहीं सकते थे. It stopped only when the soldiers ran out of ammunition. Okay? As per the official record, 379 dead and 1200 were injured. But in reality, the casualties were much more than mentioned in the official report. Gandhiji completely lost his faith in the British sense of justice and fairness. गांधी जी को बहुत ही यहाँ से जितना ब्रिटिश पे जितना विश्वास था वो भी सबने खो दिया था. Look at this picture. This picture is the जलियांवाला बाग. People are pointing at the place where the bullet were fired and mark left behind. यहाँ पे bullet के mark अभी भी छुटे हुए हैं. So here given the picture of our knighthood, Rabindranath Tagore, and the award given by the king or queen England to a person for a outstanding success or public work or talent. He is a very talented man. Rabindranath Tagore, poet, renounced the knighthood as a protest against the Jallianwala Bagh massacre. ये जो protest है उसमें उसने knighthood नाम की एक poet को उसने renounce किया था. Efforts were made to unite Hindu and Muslim during the Rowlatt Satyagraha. Gandhiji wanted that the Hindu and Muslim should stand united to attain justice. Okay, Gandhiji क्या चाहते थे कि हिंदू और मुस्लिम एक मिल के जस्टिस मांगे. Okay, then क्या हुआ, Khalifa's movement. So after attaining victory in the World War I, a allied nation signed a treaty with Turkey with which was defeated. जो हार गया था तो उसके साथ साइन की. The terms and condition of this treaty was strict and unjust Turkey. The Sultan of Turkey was religious and head of Islam too. वो religious भी थे सुल्तान टर्की के और इस्लाम के हेड भी थे. तो as per treaty, Khalifat was the terminator. Muslim all over the world including India launched protest favor in Khalifa. The movement in India was known as the Khalifat movement, and the main leader of Khalifat movement were the Ali brothers, Maulana Shaukat Ali and Maulana Muhammad Ali. ये दोनों भाई थे ये movement में. Gandhi ji decided
टू सपोर्टेड द खालिफत मूवमेंट एंड इन टर्न जॉइन द मुस्लिम इन प्रोटेस्ट अगेंस्ट द जलियांवाला बाग मस्कर. His intention was to demand स्वराज with the combined power of the Hindu and Muslim community. उन लोगों का एक ही मोटो था कि स्वराज लेना. ओके फिर है नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट. ये जो मूवमेंट थी इन इस फेमस बुक हिंद स्वराज गांधी जी से ब्रिटिश रूल कुड बी एस्टेब्लिश इंडिया ड्यू टू कॉपरेशन ऑफ इंडियन एंड इट रेन विद सपोर्ट ओनली इफ द इंडियन वुड विदड्रॉ देयर सपोर्ट एंड कॉपरेशन. हमारे सपोर्ट से ही वो लोग इंडिया में आए थे तो हमारे ही विड्रो से वो यहाँ से जाएंगे. तो ब्रिटिश रूल वुड एंड विद इन अ ईयर एंड स्वराज वुड बी इस्टेब्लिश्ड. सो गांधी जी स्टार्टेड अ नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट ऑन द सेम लाइन ऑफ थॉट्स. द टू मेन फीचर ऑफ द नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट वर फर्स्ट वॉज कम्प्लीट बॉयकॉट ऑफ गवर्नमेंट जॉब्स. कम्प्लीटली गवर्नमेंट जॉब्स को क्या करना, उसको बॉयकॉट करना यानी कि उसको एक्सेप्ट नहीं करना. लेजिस्लेटिव काउंसिल को एक्सेप्ट नहीं करना. गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, इंग्लिश एजुकेशन, ब्रिटिश टाइटल ऑफ ऑनर, फॉरेन क्लोथिस और गुड्स, ये सारी चीज़ों को बॉयकॉट करना. सो द अदर क्रिएटिव एस्पेक्ट इंक्लूडिंग द रिडक्शन ऑफ अनटचेबिलिटी, कम्युनिज्म, कंजप्शन एंड अल्कोहल, ये सारी चीज़ों को भी क्या करना है, हटाना है. सो ही एडवोकेटेड द प्रोपोगेशन स्वदेशी गुड्स, खादी एंड नेशनल एजुकेशन अलोंग साइड. गांधी जी स्टार्टेड द नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट बाय रिटर्निंग द टाइटल ऑफ केसर ए हिंद. गांधी जी ने नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया कौन से टाइटल के साथ, केसर ए हिंद. एंड द मूवमेंट पिकड अप द मोमेंटम इन 1921-22. स्टूडेंट्स लेफ्ट स्कूल एंड कॉलेज. मैनी लीडर्स लाइक मोतीलाल नेहरू, राजगोपालाचारी, अशरफ अली लेफ्ट देयर एडवोकेसी. सब ने अपनी एडवोकेसी भी छोड़ दी थी. ये लीडर्स ने, स्टूडेंट्स ने कॉलेज छोड़ दी थी. Most of the elected member, legislative council and local self institution resigned from their post. The foreign cloth were burnt across the nation. The chakra spinning wheel started taking in place of everyone. Swadeshi was promoted everywhere. Many national educational institutions like Kasi Vidyapit, Bihar Vidyapit, Jamia Millia Ismailia, Gujarat Vidyapit were established. बहुत सारी ऐसी regional institute क्या किया था, उन लोगों ने establish किया था. Look at this picture. This picture shows the nationalist sea, Chakrabarti Rajagopalachari in conservation with Gandhiji. And the people in South know him as a Rajaji who started Satyagraha to break the salt law. Okay? South ke people usko Rajaji ke naam se jante the, Rajagopalachari ko, jisne salt ke law ko break karne ka Satyagraha start kiya tha. महात्मा गांधी वॉज अगेंस्ट द वायलेंट मूवमेंट एंड अ क्राउड ऑफ एंग्री फार्मर्स गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश अटैक चोरा चोरी पुलिस स्टेशन इन 1922 बिकॉज द पुलिस हैड फायर्ड एट द क्राउड किलिंग फ्यू एंड इंजर मैनी. ओके चोरा चोरी के क्राउड में जब इन लोगों ने प्रोटेस्ट किया था फार्मर ने, तो वहाँ ने पुलिस ने खुलेआम उन लोगों को फायर कर दिया. तो पुलिस स्टेशन वॉज सेट अप ब्लास्ट एंड 22 पुलिसमैन वर बर्न्ड अलाइव इन दिस इंसिडेंट. सो ये इंसिडेंट तो देख के गांधी जी को अच्छा नहीं लगा. गांधी जी को लगा कि ये जो मूवमेंट है वो क्या वायलेंस क्रिएट हो रही है. सो ड्यू टू दिस एक्ट ऑफ वायलेंस गांधी जी विदड्रू द नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट इमीडिएटली. उसने इमीडिएटली नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट को क्या कर दिया, उसने हटा दिया. ओके ये पिक्चर है चोरा चोरी ट्रेजरी की साइड की. After calling off the non-cooperation movement, Gandhi ji focused on constructive activities in the remote rural area and the social reform propagated in the middle of 20th century helped the Gandhi ji to earn more trust and faith of people. फिर गांधी ने आइडिया स्टार्ट हुआ अलग अलग तरीके से. दो मेजर डेवलपमेंट हुए. RSS दो पार्टी इस्टेब्लिश हुई, इंडियन कम्युनिस्ट पार्टी एंड RSS राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ. एंड दिस पार्टीज envisioned द फ्यूचर ऑफ द इंडिया and the quite different way and know about their social political economic view with the help of your teacher. Here are given things to know. So impression of Gandhiji on minds of people. So the worker of tea garden of Assam, वो गांधी महाराज की जय ऐसा बोलते थे. वैष्णव संघ तो songs on Assam गांधी राज is mentioned instead of the श्री कृष्णा. तो ऐसा means क्या प्रभाव पड़ा था गांधी जी का पूरे स्टेट में. जो हमारे नेबरिंग स्टेट थे वहाँ पे भी गांधी जी से इन्फ्लुएंस हो रहे थे सब. महाराजा ऑफ गोंडल वॉज वन अमंग सच किंग. श्री भगवत जी एम्फेसाइज द कंस्ट्रक्टिव वर्ल्ड गर्ल्स एजुकेशन मेड प्राइमरी एजुकेशन कंपलसरी. पेट्रोनाइज द मेकिंग ऑफ द गुजराती डिक्शनरी एंड भगवत गोमंडल. ये सारी वर्क हुए थे उस टाइम पे. ओके सो स्टूडेंट्स यहाँ तक रखते हैं हम आज का सेशन. होप यू ऑल हैव गॉट इट एंड योर होमवर्क आई विल सेंड इन योर PDF सो यू
refer the PDF and write in your notebook. Okay, so till the next lecture, students, goodbye and take care.